ये देखो बच्चों, यहाँ पर हमारा ट्रैक्टर नीचे गिर गया है और इसके आगे के पहिए कहीं खो गए हैं बच्चों। चलो जल्दी से हमें एक ट्रैक्टर मंगवाना पड़ेगा, वो भी जादू से। चलो मंगवाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, ये हमारा ट्रैक्टर आ गया है। अरे ये क्या, अब की बार तो ट्रैक्टर के साथ ट्रॉली भी आ गई है। अरे देखो देखो बच्चों, ये तो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है। हमें तो बड़े ट्रैक्टर की ट्रॉली चाहिए थी। चलो जल्दी से ट्रॉली को गायब करते हैं। 1 2 3। ये देखो, ट्रॉली गायब हो गई है। अब जल्दी से बड़े ट्रैक्टर की ट्रॉली मंगवाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने जादू से बड़े वाले ट्रैक्टर की ट्रॉली मंगा दी है। अब हम इससे इस वाले ट्रैक्टर के आगे के पहिए ढूंढने चलते हैं। अरे ये देखो बच्चों, हमें ये रास्ते में क्या मिला है। यहाँ पर तो 2 बाइक खड़ी हुई हैं, लेकिन बच्चों इन दोनों बाइकों के तो आगे और पीछे के पहिए नहीं हैं, और ये बिना पहिए के हम इन बाइकों को यहाँ से कैसे चलाएंगे। चलो जल्दी से इन दोनों बाइकों के हम जादू से पहिए मंगाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने बाइकों के पहिए मंगा लिए हैं, लेकिन ये तो एक बाइक के पहिए आए हैं। नो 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 नो। चलो बच्चों, जादू से दूसरी बाइक के भी पहिए मंगाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने जादू से दोनों बाइकों के आगे और पीछे के पहिए मंगा लिए हैं। चलो जल्दी से इन दोनों पहियों को इन दोनों बाइकों में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने दोनों बाइकों में इनके पहिए डाल दिए हैं, और पहिए डालने के बाद ये दोनों बाइक कितनी प्यारी लग रही हैं। चलो अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये हमारी ट्रैक्टर ट्रॉली के सामने ये छोटी छोटी कारों ने हमारा रास्ता रोक रखा है, और ये कैसे उल्टी पुल्टी पड़ी हुई है। चलो बच्चों, इन कारों को हम सीधा करते हैं। अरे देखो देखो बच्चों, इन 5 कारों के तो पहिए नहीं हैं, और ये बिना पहिए के यहाँ से कैसे चलेंगी। चलो बच्चों, सबसे पहले हम इन छोटी सुपर कारों के जादू से पहिए मंगवाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने जादू से सुपर कारों के पहिए मंगवा लिए हैं। चलो अब जल्दी से हम सबसे पहले इन कारों को सीधा करते हैं, उसके बाद ये पहिए कारों में डालेंगे। ये देखो बच्चों, हमने कारों को सीधा कर दिया है। उसके बाद इन वाले पहियों को अब हम सुपर कारों में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने सारी सुपर कार में इनके पहिए डाल दिए हैं, और पहिए डालने के बाद ये सारी सुपर कार कितनी प्यारी लग रही है। अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, हमें ये रास्ते में जेसीबी मिली है, और ये कैसी जेसीबी बच्चों, इसके पहिए तो निकले हुए हैं, और इसका ऊपर का स्टैंड भी इसके आगे रखा हुआ है।
बच्चों हम एक काम करते हैं, हम इस पहिए को, स्टैंड को इस जेसीबी में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने जेसीबी में इसका आगे का पहिया और ऊपर का कवर डाल दिया है। उसके बाद ये जेसीबी कितनी प्यारी लग रही है। चलो अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये रास्ते में हमारी ट्रैक्टर ट्रॉली के आगे कितने सारे मिनी ट्रैक्टर आ गए हैं। 2 मिनी ट्रैक्टर बड़े हैं और 2 छोटे हैं। अरे देखो देखो बच्चों, इन सारे मिनी ट्रैक्टर के तो आगे के पहिए गायब हैं और बिना पहिए के ये मिनी ट्रैक्टर यहाँ से कैसे चलेंगे। चलो बच्चों, जादू से इन सारे मिनी ट्रैक्टरों के हम पहिए मंगाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने जादू से मिनी ट्रैक्टर के पहिए मंगवा लिए हैं और ये पहिए हर ट्रैक्टर के आगे जादू से आ गया है। चलो जल्दी से इन सारे पहियों को इन मिनी ट्रैक्टर में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने लाइन से इन मिनी ट्रैक्टर में इनके आगे के पहिए डाल दिए हैं और ये देखो बच्चों, पहिए डालने के बाद ये सारे मिनी ट्रैक्टर कितने प्यारे लग रहे हैं। अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये रास्ते में क्या है। अरे ये तो बड़े ट्रैक्टर की ट्रॉली है और ये मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है। अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ पर एक बड़े ट्रैक्टर की ट्रॉली के पहिए नहीं हैं और ये जो मिनी ट्रैक्टर की ट्रॉली है, इनके भी आगे के पहिए कहीं खो गए हैं बच्चों और ये सारी ट्रॉली पलटी हुई है। चलो जल्दी से काम करते हैं, इन सारी ट्रॉली के पहिए मंगवाते हैं, वो भी जादू से। 1 2 3। ये देखो बच्चों, जादू से ट्रॉलियों के पहिए आ गए हैं। चलो अब हम इन सारे पहियों को ट्रॉली में डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने मिनी ट्रैक्टर और बड़े ट्रैक्टर की ट्रॉली में इनके पहिए डाल दिए हैं। अब हम इन सारी ट्रॉलियों को सीधा करते हैं। ये देखो बच्चों, हमने सारी ट्रॉलियों को सीधा कर दिया है और ये सारी ट्रॉली कितनी अच्छी लग रही है। चलो अब हम चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये रास्ते में तो 2 बड़े बड़े ट्रैक्टर खड़े हुए हैं और ये ब्लू वाला ट्रैक्टर ग्रीन वाले ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ गया है। अरे देखो देखो बच्चों, इस ग्रीन वाले ट्रैक्टर के तो पीछे के पहिए गायब हैं और ब्लू वाले ट्रैक्टर के आगे के पहिए गायब हैं। अरे बच्चों, हमें क्या करना चाहिए। चलो एक काम करते हैं, इन दोनों ट्रैक्टरों के हम जादू से पहिए मंगवाते हैं। चलो 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने जादू से दोनों पहियों को मंगा लिया है। अरे नहीं बच्चों, ये पहिए नहीं आए हैं, ये तो
हेलीकॉप्टर आ गए। No, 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 no. अरे ये क्या बच्चों, हम तो पहिए मंगवा रहे थे, ये हेलीकॉप्टर कहाँ से आ गए? चलो जल्दी से इन हेलीकॉप्टर को गायब करते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने हेलीकॉप्टर को गायब कर दिया है। चलो जल्दी से अब दोनों ट्रैक्टरों के पहिए मंगवाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, हमने ट्रैक्टर का पहिया मंगवा लिया है। अरे ये तो सिर्फ पीछे का पहिया आया है, आगे का कहाँ है? No, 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 no. अरे बच्चों, चलो जल्दी से दूसरा पहिया भी मंगवाते हैं। 1 2 3। ये देखो बच्चों, अब हमने ट्रैक्टरों के दूसरे पहिए भी मंगा लिए हैं। अब हम एक काम करते हैं, दोनों ट्रैक्टरों में इन दोनों पहियों को डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने दोनों बड़े बड़े ट्रैक्टरों में इनके आगे और पीछे के पहिए डाल दिए हैं। और पहिए डालने के बाद ये दोनों ट्रैक्टर कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, यहाँ पर तो दो जिराफ खड़े हुए हैं बच्चों। और ये क्या, इन जिराफ के तो आगे और पीछे के पहिए नहीं हैं। और ये बिना पहिए के ये जिराफ कैसे चलेंगे बच्चों? कहाँ गए इनके पहिए? अरे देखो देखो बच्चों, यहाँ पर रेड कलर का एक ट्रक खड़ा हुआ है और इसके अंदर ये बहुत सारे पहिए किसके हैं? अरे लगता है ये पहिए इन वाले जिराफों के हैं। चलो एक काम करते हैं, इन सारे पहियों को उतार कर हम इस जिराफों में डाल देते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों, हमने सारे पहियों को उतार कर नीचे रख दिया है। चलो जल्दी से इन पहियों को जिराफों के अंदर डालते हैं। ये देखो बच्चों, हमने दोनों जिराफों में इनके आगे और पीछे के पहिए डाल दिए हैं। और पहिए डालने के बाद ये दोनों जिराफ कितने प्यारे लग रहे हैं। चलो अब हम ट्रैक्टर ट्रॉली से चलते हैं। ये देखो बच्चों, ये हमारे ट्रैक्टर ट्रॉली के आगे क्या गया है? अरे लगता है ये तो ट्रैक्टर का पहिया है। ये देखो, और हम इसी पहिए को शुरू से ढूंढने के लिए निकले थे। चलो जल्दी से इस पहिए को उठाकर हम अपनी ट्रॉली में रख लेते हैं। अब हम ट्रैक्टर के पास चलते हैं। ये देखो बच्चों, हम ब्लू वाले ट्रैक्टर के पास आ गए हैं। चलो इसको हम सीधा करते हैं। ये देखो बच्चों, हम इसका आगे वाला पहिया ढूंढने के लिए निकले थे, जो कि हम ट्रॉली में रखकर ले आए हैं। चलो इस पहिए को जादू से हम इस ट्रैक्टर में डालते हैं। ये देखो बच्चों, जादू से हमने ट्रैक्टर में इसके आगे के पहिए डाल दिए हैं। और पहिए डालने के बाद ये ट्रैक्टर कितना प्यारा लग रहा है। बच्चों, आपको आज की वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें और वीडियो को पूरा देखा करें। थैंक यू।